हमारा सूरज हर 11 साल में अपने मैग्नेटिक फील्ड को फ्लिप कर लेता है, यानी उसका चुंबकीय क्षेत्र अदल बदल जाता है, उसके ध्रुव की अदला बदली हो जाती है। लेकिन क्या आपको यह पता है कि हमारी पृथ्वी के साथ भी ऐसा ही कुछ होता है? लेकिन यह समय अवधि 11 साल की नहीं होती, बल्कि करीब 3 लाख साल की होती है। और ऐसा आखिरी बार 41,000 साल पहले हुआ था, जब हमारे पृथ्वी के ध्रुवों की अदला बदली हुई थी, इसका मैग्नेटिक फील्ड फ्लिप हुआ था। तो उस वक्त किस तरह से यह हुआ था, सारा प्रोसेस क्या हुआ था और उस दौरान कैसी आवाज आ रही थी अंदर से, ये तमाम जानकारी और वो आवाज हम आपको सुनाएंगे कि किस तरीके से उस दौरान वो भयानक आवाज आ रही थी। तो इसको सुनने के लिए और इस जानकारी को पूरी तरीके से जानने के लिए आपको ये वीडियो आखिर तक देखना होगा। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर सुरजीत सिंह और आप देख रहे हैं महाना मिस्ट्री। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए। जी हां, पृथ्वी के ध्रुवों की अदला बदली, इसके मैग्नेटिक फील्ड को फ्लिप होना, ये तमाम चीजें 41,000 साल पहले हुई थी और यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने उस घटना का पूरा एनिमेशन तैयार किया और उस आवाज को सुनाया जो उस दौरान निकल रही थी। आपको बता दें कि पृथ्वी का ये जो मैग्नेटिक फील्ड है, यानी चुंबकीय क्षेत्र, पहली बार 3 अरब 70 करोड़ साल पहले बना। इसे मैग्नेटोस्फीयर भी कहा जाता है। यह चुंबकीय क्षेत्र ग्रह के बाहरी कोर के भीतर घूमते हुए धातु के महासागर द्वारा पैदा होता है। और अब ये जान लेते हैं कि ये जो मैग्नेटोस्फीयर है, ये हमारी पृथ्वी के लिए और पृथ्वी पर जो पल रहे जीवन है उसके लिए क्यों जरूरी है। क्या ये केवल साइंटिफिक टर्म है या इसका अपना कोई महत्व है? क्योंकि आपको बता दें कि मैग्नेटोस्फीयर पृथ्वी पर जीवन को सोलर रेडिएशन और हाई एनर्जी वाले ब्रह्मांडीय किरणों से बचाता है। हालांकि बीच बीच में पृथ्वी का ये आंतरिक डायनेमो कमजोर हो जाता है और ग्रह के चुंबकीय ध्रुवों की अदला बदली हो जाती है। और आखिरी बार ऐसा लगभग 41,000 साल पहले हुआ था। यूरोपियन स्पेस एजेंसी के वैज्ञानिकों ने इस घटना का ऑडियो एनिमेशन तैयार किया है। चरमराहट भरी भयावह आवाजें बताती है कि ये हमारे ग्रह के अदृश्य सुरक्षा कवच पर कितना दबाव डालता है, कितना इस पे दबाव पड़ता रहता है। तो सबसे पहले आइए आपको सुनाते हैं वो आवाज और दिखाते हैं वो एनिमेशन कि किस तरीके से इस मैग्नेटोस्फीयर की अदला बदली हुई, जो मैग्नेटिक फील्ड था वो फ्लिप हुआ, जो ध्रुव हैं वो उसकी अदला बदली हुई और उस दौरान किस तरह की आवाजें आ रही थी। जरा गौर से सुनिए। अगर पॉसिबल हो तो हेडफोन जरूर लगा लीजिए ताकि आपको ये आवाज बहुत अच्छी तरीके से सुनने को मिले। तो सुना आपने इस आवाज को? यह कितनी भयावह आवाज थी, कैसी चरमराहट की आवाज थी।
आपको बता दें कि आज से लगभग 41,000 साल पहले मैग्नेटोस्फीयर अचानक कमजोर हो गया था। फिर यह कई शताब्दियों के दौरान कुछ समय के लिए उलट गया था। इसे लास्ट चैंप घटना के रूप में भी जाना जाता है। पिछली रिसर्च से यह भी पता चला है कि मैग्नेटोस्फीयर अपनी वर्तमान शक्ति के लगभग 5% तक कम हो गया था। नतीजा यह हुआ था कि सोलर रेडिएशन की वजह से भूमध्य रेखा के पार भी ऑरोरा दिखने लगा था। हालांकि आपको यह पता ही है कि यह ऑरोरा आमतौर पर जो वर्तमान की स्थिति है वो केवल ध्रुवों पर ही देखने को मिलता है, लेकिन जब ध्रुवों की अदला बदली हो रही थी तो उस दौरान भूमध्य रेखा के पार भी ये ऑरोरा दिखने लगे थे। और आपने जो ये वीडियो देखा, ये आवाज सुनी, उसे ईएसए ने यानी यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने 10 अक्टूबर को जारी किया था। इसमें यह दिखाया गया है कि कैसे लास्ट चैंप घटना के दौरान मैग्नेटोस्फीयर के भीतर चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं विकृत और कमजोर हो गई, जो आपने एनिमेशन में देखा और आप अभी भी देख पा रहे हैं। यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने इस एनिमेशन में लगभग 3000 सालों को कवर किया है। इसे EWSA के स्वार्म मिशन के डेटा का इस्तेमाल करके बनाया गया है। स्वार्म मिशन सैटेलाइट्स की एक तिकड़ी है जो 2013 से मैग्नेटोस्फीयर की निगरानी कर रही है। वैज्ञानिकों ने बताया कि डेटा के साथ आवाज को बदलने की प्रक्रिया स्कोर से संगीत बनाने के जैसी है। हालांकि म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स के बजाय टीम ने अजीब एलियन जैसी आवाजें निकालने के लिए प्राकृतिक आवाजों जैसे लकड़ी की चरमराहट और चट्टानों के गिरने की रिकॉर्डिंग का इस्तेमाल किया है। हाल ही में पृथ्वी के चुंबकीय ध्रुवों की स्थिति में हुए उतार चढ़ाव का पता चला। यह भी मालूम हुआ कि मैग्नेटोस्फीयर में पहले की तुलना में बदलावों के प्रति अधिक संवेदनशीलता है। इस वजह से ऐसी अफवाहें फैली थी कि हम एक और लास्ट चैंप घटना के कगार पर हो सकते हैं, जो मानवता के लिए विनाशकारी साबित हो सकती है। हालांकि यह सच नहीं है। नासा के अनुसार पोलर रिवर्सल जैसी घटनाएं आमतौर पर हर 3 लाख साल में एक बार होती है। अगर नासा के इस दावे को सच मान लिया जाए तो हमें अगले 2.5 लाख साल तक कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं है, क्योंकि 3 लाख साल में अगर एक बार इस तरह की घटना होती है, लास्ट चैंप जैसी घटना होती है, तो ये पिछली घटना 41,000 साल पहले हुई थी। तो अगली घटना के बारे में अगर अनुमान लगाया जाए तो ये लगभग 2,60,000 साल बाद होने की आशंका बनती है। हालांकि ये कितनी खतरनाक होगी, ये कितनी भयावह होगी, इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि जब ध्रुवों की अदला बदली होगी तो उसका असर इतना भयावह होगा कि यहाँ पर मानवता के साथ साथ जो तमाम जीवन है वो भी बहुत हद तक प्रभावित होगा। तो इसलिए अभी ये अनुमान लगाना बहुत मुश्किल है कि उस वक्त क्या क्या होगा, लेकिन ये जरूर है कि जिस तरह की आवाज़ें हमने सुनी, हालांकि उस आवाज़ों को तैयार किया गया है, जो मैग्नेटोस्फीयर की जो तरंगे दिख रही है उसके आधार पर उन आवाज़ों को तैयार करके यह अनुमान लगाया गया है कि उस दौरान जब अदला बदली हो रही होगी, जो मैग्नेटिक फील्ड का फ्लिप हो रहा होगा, तो उस दौरान इसी तरह की आवाज़ें आ रही होगी धरती के अंदर से, और कोर जिसे डायनमो भी कह रहे हैं उसके बदलाव के कारण ये तमाम घटनाएं हो रही होंगी। तो आज की रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।